वेलकम बैक टू आवर चैनल। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हाउ टू फिक्स ब्लूटूथ प्रॉब्लम। चाहे आपके फ़ोन के साथ किसी भी ब्लूटूथ डिवाइस कनेक्ट नहीं हो रहा हो या फिर ब्लूटूथ डिवाइस को कनेक्ट करने के बाद साउंड नहीं आ रहा है, इस तरह का हर एक ब्लूटूथ रिलेटेड प्रॉब्लम को आप हमारे वीडियो देखकर सॉल्व कर सकते हैं। दोस्तों इन सभी प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए सबसे पहले आप अपना डिवाइस को एक बार रीस्टार्ट कीजिए। रीस्टार्ट का मतलब है फ़ोन को एक बार स्विच ऑफ करके ऑन करना। ज़्यादा समय मोबाइल रिस्टार्ट मारने से 90% ब्लूटूथ इशू सॉल्व हो जाता है। तो सबसे पहले आप अपना डिवाइस को एक बार रीस्टार्ट करके देखिए। रीस्टार्ट करने से अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, अगर नहीं हुआ है तो आप सेकेंड स्टेप फॉलो कीजिए। सेकेंड स्टेप में फ़ोन सेटिंग्स को ओपन करना होगा। फ़ोन सेटिंग्स को ओपन करने के बाद स्क्रॉल करके नीचे आइए। इसके बाद ऐप मैनेजमेंट पे टैप करना है। नेक्स्ट ऐप लिस्ट को खोलना होगा। ऐप लिस्ट को ओपन करते ही इंस्टॉल किया हुआ सभी एप्लीकेशन चले आएगा। इसके साथ साथ सिस्टम एप्लीकेशन शो करने के लिए कॉर्नर पे टैप करके शो सिस्टम करना होगा। दोस्तों अब ऊपर में जो सर्च बॉक्स दिख रहा है इस पर क्लिक करके फाइंड करना है ब्लूटूथ। ब्लूटूथ लिखते ही यहाँ पे जो एप्लीकेशन दिख रहा है इसे ओपन करना है। ब्लूटूथ एप्लीकेशन ओपन करते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। अब हम इसके अंदर जितने सारे कचरा भरा हुआ है उसे साफ करेंगे। तो डेटा वगैरह क्लियर करने के लिए स्टोरेज यूजेस में जाना है। उसके बाद यहाँ से आप ब्लूटूथ का सारे डेटा डिलीट कर सकते हैं। दोस्तों बेसिकली इन सारे प्रोसेस को फॉलो करने से अगर आपके फ़ोन में ब्लूटूथ रिलेटेड कोई भी इशू रहता है तो वो ठीक हो जाएगा। मगर कई बार ऐसा भी होता है कि जिस ब्लूटूथ डिवाइस को आप अपने मोबाइल के साथ कनेक्ट करना चाहते हैं उसमें कुछ प्रॉब्लम है, इसलिए उस ब्लूटूथ डिवाइस को दूसरे मोबाइल से कनेक्ट करके देखिए सेम प्रॉब्लम हो रहा है कि नहीं। दोस्तों कभी कभी ब्लूटूथ डिवाइस कनेक्ट करने के बाद आवाज़ नहीं सुनाई देते हैं। जिस ब्लूटूथ डिवाइस के साथ कनेक्ट करने के बाद ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है उसके आगे ये जो आइकॉन दिख रहा है इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको कुछ परमिशन देखने को मिलेगा। अगर इनमें से फ़ोन ऑडियो और मीडिया ऑडियो सेटिंग्स ऑफ है तो उसे टर्न ऑन कर दीजिए। इसके बाद आपके डिवाइस में साउंड रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो जाएगा। और हो सके तो इसे एक बार अनपेयर करके वापस उस ब्लूटूथ डिवाइस के साथ पेयरिंग कर लेना। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल था। तो इस वीडियो को लाइक करके हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें।